الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمامكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم میرے محترم عزیز و بزرگوں اور دوستوں قرآن مجید کی آیت میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں تم میں سے جو بغیر نکاح کے ہیں بغیر شادی کے ہیں ان کی شادی کر دی جائے اگر وہ لوگ فقیر ہیں غریب ہیں گزارا مشکل ہے یغنیہم اللہ من فضلہ اللہ اپنے فضل سے انہیں مالدار بنا دیں گے اتنی دولت دے دیں گے جس سے گھر چل سکے بیوی بچوں کو پال سکے ہماری سوچ یہ ہے ہم پہلے پلان کرتے ہیں کہ بچہ کما کے کھا سکتا کھلا سکتا پال سکتا سب سوچ کے پھر رشتہ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رشتے کے قابل ہو گئے تو رشتہ کر دو ضرورت اللہ پوری کرنے کا انتظام کر دیں گے اسباب کے درجے میں ہمیں اچھے رشتے ڈھونڈنے کی اجازت ہے منع نہیں ہے کہ آپ انڈیا میں رہ کے چائنا میں شادی کر دو داماد چاہے وہ بچھو کھاتا ہو سانپ کھاتا ہو چائنا والوں کی جزا کھاتا ہو آپ کو اچھا داماد تلاش کرنے کی اجازت ہے لیکن رشتہ تلاش کرنے میں دونوں طرف سے تلاش کرنے کے معیار آپ بدل گئے لڑکا گورنمنٹ امپلائی ہو لاکھ دو لاکھ کی سیلری ہو ذاتی مکان ہو بینک بیلنس ہو یا یو کے یو ایس میں جاب کرتا ہو پراپرٹیاں زیادہ ہو یہ سب دیکھ کر بھی رشتہ کرتے ہیں ادھر سے بھی لڑکی گوری دبلی پتلی کمر کی خوبصورت اچھے خاندان کی مالدار ایک ہی بیٹی ماں باپ کی پوری پراپرٹی صرف بیٹی کو آ جائے زیادہ بھائی نہ ہو زیادہ بہن نہ ہو پوری دولت ہمیں مل جائے ایسے سوچ کر رشتے کیے جاتے ہیں کہ رشتے کے واسطے لڑکا لڑکی تلاش نہیں کر رہے بزنس کے واسطے پلاٹ تلاش کر رہے یہ پلاٹ خریدا تو کمرشل بن سکتا تو ہمارے نکاح کے معیارات بدل گئے جس کی وجہ سے اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں مالداری کو دیکھ کر رشتہ کرو گے شادی کے بعد اللہ تعالیٰ غریب بنا دیں گے خوبصورتی کو دیکھ کر رشتہ کرو گے شادی کے بعد اللہ اولاد خوبصورت پیدا نہیں کریں گے اونچے خاندان کو دیکھ کر رشتہ کرو گے شادی کے بعد اللہ تعالیٰ اس خاندان میں جھگڑے اور لڑائیوں سے ذلیل کر دیں گے اب کوئی خاندان کا نام نہیں رہے گا فاظفر بذات الدین دین کی بنیاد پر رشتہ کرو گے تو اللہ سب طرح کی کامیابیاں دیں گے دوسری بات یہ عرض کرنی ہے کہ اللہ نے نکاح کو بہت آسان کیا آپ بتائیں دن میں نمازیں کتنی فرض ہیں پانچ فرض ہیں اسلام میں نکاح کتنے جائز ہیں چار جائز ہیں پانچ نمازیں پڑھنا جتنا آسان ہے چار نکاح کرنا اتنا آسان ہے اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں شیخ الحدیث زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ فضائل اعمال کے مصنف وہ فرماتے ہیں میں نے اپنے بیٹے بیٹیوں پوتے نواسیوں کے 17 نکاح میں نے اپنے ہاتھوں سے کیے اور فرماتے ہیں کہ مجھے 2 رکعت نفل نماز پڑھنا مشکل لگتا تھا نکاح کرنے کے مقابلے میں نکاح اتنا آسان لگتا تھا 17 نکاح کر کے بھی کسی نکاح میں اس پر بوجھ نہیں لگا اور ہمارے سماج میں مشہور ہے زندگی کتنی مشکل ہے یہ دیکھنا ہو تو گھر بنا کے دیکھو بیٹی کی شادی کر کے دیکھو اتنا مشکل بنا دیا اور ان بزرگوں کے نزدیک 2 رکعت نفل نماز پڑھنے سے بھی زیادہ آسان تھا رشتہ کر دینا اسی واسطے
वो अकाबिर असर से पहले रिश्ते की बात हुई, आपके बेंगलुरु एरिया के एक बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं हजरत मौड़ा कासिम कुरैशी साहब रहमतुल्लाह अलैह दावत तबलीग के, उनके खानदान का हमने अपनी आंखों से देखा। जुहर के बाद बच्चे के रिश्ते की बात हुई, असर में निकाह की महफिल मुनाकिद हो गई, तकल्लुफात भी नहीं बरते गए कि रिश्ते में कितने ज्यादा इंतजाम करना चाहिए। हमने रुसूमात का बोझ ओढ़ लिया है, इस वास्ते रिश्ता बहुत भारी लगता। आप बताएं, लोग कहते हैं कि लड़के को जाती मकान होना, जाती मकान 20-25 साल की उम्र में बना लेने के वास्ते, हारून रशीद का बेटा है 25 साल की उम्र में जाती मकान, या जितने लोग बैठे हैं आप सब की 25 साल की उम्र में जाती मकान था, बाप का जाती मकान हो तो शादी बाप से करा के दे रहे या बेटे से करा के दे रहे? बाप का जाती मकान होगा तो क्या पूरा इसी बेटे को मिलेगा जो आपका दामाद बन रहा है, उसमें दूसरे भाइयों का बहनों का हिस्सा नहीं होगा? जाती मकान की शर्त लगाना, लड़का लड़की जॉब वाली हो, पढ़े लिखी हो, उसके साथ साथ घर का काम भी करने वाली हो। पढ़ी लिखी लड़कियां घर का काम करती हैं, कॉलेज पढ़ी हुई लड़कियां घर का काम करती हैं, लेकिन हम बोलेंगे पढ़ी लिखी भी होना, घर का काम करती भी होना, इतना डबल डबल बोझ। भाई पढ़ी लिखी को कर लो घर का काम काज करेगी, पढ़ी लिखी को कर लो वो ऑफिस संभालेगी, घर के काम के लिए और एक कर लो। ऐसी डबल डबल शर्तें कि जिससे समाज में निभा नहीं सकते। इसी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने निकाह को आसान किया कि जिस समाज में निकाह आसान होता है उस समाज में जिना मुश्किल होता है, और जिस समाज में निकाह मुश्किल होता है उस समाज में जिना आसान हो जाता है। आज निकाह मुश्किल हो गया जिसकी वजह से नौजवान लड़का शादी करने के बारे में बाद में सोचेगा, जिना करने के बारे में पहले सोचेगा। माँ बाप और खानदान इतना कट्टर बन गया है कि शादी की बात करने नहीं देता, और दोस्त इतने अच्छे मिल गए हैं कि जब जहां चाहे लेके जाके जिना करवा सकते हैं। रुसूमात समाज में इतने बढ़ गए कि शादी करना, बेटी पैदा होना हर बाप को मुश्किल नहीं है, लेकिन जिस दिन बेटी पैदा हुई उसी दिन से टेंशन सवार हो जाता है अच्छे रिश्ते का, अच्छे नसीबे का। इस वास्ते लोगों ने रिश्ते को, रिश्ता निकाह को मुश्किल कर दिया तो हालात बहुत बद से बदतर होते गए। कई गरीब लड़कियां गैरों के हवाले हो जाती हैं, कई गरीब लड़कियां शादी से पहले ही गैरों के साथ भाग जाती हैं। हमारे समाज से जब तक शादी ब्याह के रुसूमात खत्म नहीं होंगे उस वक्त तक हमारी बच्चियां गैरों के हवाले होने का सिलसिला खत्म नहीं होगा। जब तक हमारे समाज में जोड़ा जहेज की रस्म चलती रहेगी उस वक्त तक हमारी मुसलमानों की गरीब बच्चियां गैरों के साथ भागती रहेगी। चाहे हम कितने भी प्लान कर लें लेकिन शादी ब्याह के रुसूमात खत्म नहीं होंगे तो उससे पहले हमारी बच्चियों की इज्जत की हिफाजत नहीं हो सकती। निकाह में बिलखुसूस मुझे दो बातें अर्ज करनी है। पहली बात एक है निकाह में दावतों का सिलसिला। लड़की देखने जाते हैं, 8-10 लोग मिलके जाते हैं रिश्ता देखने के लिए, 8-10 लोगों के लिए 3,000 से 8,000 का मीठा खारा फ्रूट्स ड्राई फ्रूट्स जूस सब 4-5 हजार का 8-10 लोगों के लिए इंतजाम करना है। इधर से 8-10 फिर लड़की वालों की तरफ से भी 2-4 होंगे। एक बार देख लिया, देखने के बाद पसंद आई नहीं पसंद आई फोन करके बाद में बोल देंगे नहीं। बात इतने शरीफ बेशरम होते हैं वही बोल देते हैं कि जल्दी कीजिए हमें और एक जगह देखने जाना है, मुंह पे ही बोल देते हैं और एक जगह देखने जाना है, और कहीं देख लिए नेक्स्ट टाइम आने के लिए 30-40 लोगों की एक ग्रुप और गैंग लेके आए, फौज लेके आएंगे और 30-40 लोगों की, फिर उस टाइम पे दावत होगी। फिर उसके बाद जब वो भी पसंद कर लिए तो फाइनल डेट करने, डेट तय करने के लिए फिर और एक दावत रखी जाएगी। मंगनी की रस्म ही 3-3 मरहलों के बाद तय होती है समाज में। गरीब आदमी
कि बेटी को देखने के लिए एक बार आए, लड़की पसंद आ गई लेकिन जोड़ा जहेज सेट नहीं हो सका, चले गए। फिर दूसरे आए, लड़की पसंद आ गई, घर सेट नहीं हो सका, चले गए। गरीब बाप अपनी बेटी को 10-10 बार बना सवार कर आने वाले भेड़ियों के सामने बिठा कर देखते हुए उस बाप और उस माँ के दिल पे क्या गुजरेगी, और जब बच्ची को रिजेक्ट कर दिया जाएगा उस लड़की के दिल पे क्या गुजरेगा जिससे समाज से कोई ताल्लुक नहीं है। लड़की अच्छी है खराब है देखने के लिए लोग फोटो के जरिए से भी पसंद कर सकते हैं, वीडियो कॉल करके देख के पसंद कर सकते हैं, जिसपे हमें एतमाद है, भरोसा है, हमारी बहन है, काला है, चचेरी मुमेरी खलेरी बहने हैं, उनको भी आता है लड़की को देखना, तो उनके एतमाद पर हम एतमाद कर सकते हैं। दसियों तरीके समाज में हैं जहां पर खर्चे के बगैर रिश्ता तय किया जा सकता है, उसके बावजूद भी हम रिवाज और रस्म के साथ ही मंगनी करेंगे। मंगनी करने के बाद निकाह कितना देर से रखेंगे, 6 महीने के बाद, 1 साल के बाद, 2 साल के बाद। अब ये मंगनी करने के बाद सालों का जो फासला रखते हैं, इसमें लड़का लड़की दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आ जाते हैं, फोनों पे बात शुरू हो जाती है, वीडियो कॉल शुरू हो जाता है, कभी घर में बड़े लोग नहीं हैं तो चुपके से घर पे आना जाना भी शुरू हो जाता है। अब अल्लाह ना करे हद पार हो गए, एक दूसरे से मिलन हो गया, उसके बाद अगर इस रिश्ते में कुछ भी अनबन हो गया, रिश्ता टूट गया, फिर इज्जत किसकी गई, लड़की की गई। अब वो कुंवारी बाकी नहीं रही, अब फिर उसके बाद माँ बाप दूसरी जगह रिश्ता करना चाहते हैं, लेकिन लड़की का दिल एक जगह आ चुका है, अब वो दूसरी कहीं रिश्ता करने तैयार नहीं। अब माँ बाप उल्टे लटक गए, लेकिन लड़की हमारी आंखों के सामने 15 दिन पहले कहा गया, लड़की देखने के लिए घर आ रहे हैं लड़के वाले लोग, लड़की सुबह 8 बजे अपने बॉयफ्रेंड के साथ घर से भाग गई, उसी दिन दोपहर में लड़के वाले देखने के लिए आ रहे हैं। मंगनी करने के बाद सालों सालों बिठा के रख देते हैं, उससे होने वाले मफासिद का थोड़ा भी ख्याल नहीं आता। फिर उसके बाद मंगनी करने के बाद अगर बीच में रमजान और बकरीद आ जाए, रोजा कुशाई की दावतें मुस्तकिल दोनों खानदानों में चलती रहती है, बकरीद का गोश्त खाने की दावतें दोनों तरफ से चलती रहती है, और अगर नहीं चलेंगी फिर शिकायतें शुरू हो जाएंगी। मंगनी के बाद पहला रमजान आया, ना उधर से कोई जोड़ा आया, ना इधर से कोई जोड़ा गया, ना कोई बर्तन आया, ना कोई इफ्तारी का सामान आया, ऐसा लगता है कि ये दो रिश्ते नहीं हो रहे हैं, दो फकीर आपस में भीख के लिए लड़ रहे हैं, ये नहीं आया वो नहीं गया, ये जोड़ा नहीं आया वो इफ्तार का सामान नहीं आया, ऐसी छोटी छोटी शिकायतें रहती है। और उलमा ने लिखा है निकाह की दावतें, पहले जमाने में इस वास्ते निकाह का खाना खिलाया जाता था, दूर से रिश्ता आया है 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर से, उस जमाने में जैसे आज कार बस के जरिए से घंटे दो घंटे में पहुंच जाते हैं वैसा इंतजाम नहीं था, 100 किलोमीटर से आए हुए लोग भी बैलगाड़ी से घोड़ा गाड़ी से आते थे, अब उन्हें खाना खाने के लिए होटल का इंतजाम नहीं था, इसलिए लोग लड़के वालों को खाना खिलाते थे। हजरत मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने और मुफ्ती महमूद हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फतावा महमूदिया और किफायतुल मुफ्ती में लिखा है कि उस जमाने में लड़की वालों की तरफ से खाना जो होता था, दूर से रिश्तेदार आए हैं हमारे घर मेहमान बने हैं, अब होटल भी नहीं है, इस वास्ते खिलाते थे, तो वो एक जरूरत थी। अब आते आते क्या हो गया, वो एक जरूरत नहीं जिम्मेदारी बन गई लड़की वालों पर कि तुम्हें खिलाना है। सुन लीजिए, निकाह का खाना अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने 4 बेटियों का और 11 निकाह अपनी बीवी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की 11 बीवियां, किसी बीवी के और बेटी के निकाह में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने निकाह का खाना नहीं खिलाया, किसी निकाह में नहीं खिलाया। तो निकाह का खाना लड़की वालों की तरफ से साबित ही कहां है। हजरत काजी तय्यूब साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि निकाह में अल्लाह ने 2 खर्च रखे हैं, एक मेहर देने का खर्च जो कि वाजिब है, दूसरा वलीमा करने का खर्च जो कि सुन्नत है। ये वाजिब और सुन्नत दोनों भी लड़के पर वाजिब है, लड़की वालों पर कोई वाजिब नहीं है, लड़की वालों पर कोई सुन्नत भी नहीं है निकाह का खाना खिलाना। अगर किसी समाज में
लड़की वाले निकाह का खाना खिला रहे हैं, क्यों खिला रहे हैं? लड़के वालों की तरफ से मुतालबा है। मुतालबा कैसे रहता है बाज लोगों का? हमें आपके घर से एक पैसा नहीं चाहिए, जोड़ा जहेज नहीं चाहिए, गाड़ी घोड़ा नहीं चाहिए, सिर्फ दावत अच्छी करा दो, बस फंक्शन हॉल अच्छा रखो, बस मेनू क्या होना चाहिए ये लड़के वाले भेजेंगे। खिलाना कौन है? लड़की वाले। मेनू कौन भेजेंगे? लड़के वाले भेजेंगे कि ये मेनू रखिए आप दावत में। आते हैं लड़के वालों के मेहमान, खिलाना लड़के वालों की जिम्मेदारी है, लेकिन सर थोप रहा है लड़की वालों के कि तुम्हें खिलाना है हमारे मेहमानों को। तो आप बताइए, दूसरे के दुकान पे जाके अपने नाना की फातिहा दिलाने के लिए गुरदार घराने से है, तुम्हारे मेहमान बने हैं तो तुम अपने घर से खिलाओ ना, लड़की वालों को क्यों जिम्मेदारी दे रहे हो? अगर कहीं मांग कर मुतालबा करके निकाह का खाना खिलाने की बात आती है तो तमाम हजरात अपने अपने शहर के मुफ्तियाने कराम से मालूम कर लें, लड़के वाले अगर मुतालबा करके डिमांड करके कि हमारी तरफ से 200 300 400 500 लोग आएंगे, आप निकाह का खाना खिलाएंगे, ऐसी दावत रखी जाती है तो उस दावत को कबूल करना नाजायज और हराम है, और खाने वाले सब के सब रिश्वत खाने वालों का गुनाह होगा। सही है मसला, गलत है आप अपने मुफ्तियाने किराम से पूछिए, और मैं जिम्मेदारी से बोल रहा हूं कि ये रिश्वत है, नाजायज और हराम है। और अगर लड़की वालों को मांगा नहीं, मांगने जैसी एक्टिंग किया बस, हम भोले नहीं खिलाओ बोलते, लेकिन अंदर दिल में है किसी ना किसी तरीके से खिलाना पड़ेगा, ये दावत कबूल करना भी नाजायज है। और अगर मांगा नहीं, दिल में है ही नहीं, मुतालबा नहीं, लड़की वाले खुद खिला रहे हैं समाज के दबाव में आकर, क्यों? नहीं खिलाएंगे तो हमारी इज्जत क्या रहेगी, नहीं खिलाएंगे तो लोग क्या बोलेंगे, बेटी के निकाह में खाना भी नहीं खिलाया, इस वास्ते खिलाना पड़ रहा है, वो दावत कबूल करना भी नाजायज और हराम है। रिवाज क्या बोलता छोड़ दीजिए, लेकिन खाने की जो दावत के पैसे लाए हैं वो सूद पर बित्ती पर कर्जा लोन पे लेके आए हैं और उससे निकाह का खाना खिला रहे हैं, वो दावत कबूल करना भी नाजायज और हराम। अब आप बताइए, जितने निकाह के दावतें होती हैं उनमें से क्या रिवाज और समाज के दबाव के बगैर खाना खिलाते हैं लोग? दिल में नहीं रहता कि अगर नहीं खिलाएंगे तो क्या बोलेंगे, तो फिर कैसे दावतें कबूल की जाएंगी? फुकहा ने लिखा है कि सिर्फ वो खाना जिसमें निकाह के लिए जितने मेंबर्स जरूरी हैं, मसलन लड़के वालों के माँ बाप भाई दो चार 10-15 अफराद जो रिश्ता तय करने के सिलसिले में बुनियादी लोग हैं, घर के बड़े हैं, सिर्फ इन लोगों को दावत कराना जायज है। पूरी बिरादरी को, पूरे खानदान को, दोस्तों को, रिश्तेदारों को दावत कराना शरीयत में जायज ही नहीं है। और तो और, अगर ना मुतालबा है, ना दिल में कोई ऐसा ख्याल है, ना समाज का दबाव है, ना सूदी कर्जा है, फिर भी अगर दावत कराना चाहते हैं खुशी से अल्लाह दिया है बोलकर, तो भी फुकहा ने लिखा है कल मारूफ कल मशहूर, ये दावत अगरचे कि आपकी शराइत के मुताबिक है, लेकिन दूसरी जो दावतें शरीयत के मुताबिक नहीं चल रही हैं, दोनों बराबर हो जाएंगी तो इसमें तशब्बुह फिर रिवाज, रिवाज की मुशावरत हो जाएगी, इस वास्ते ये दावतें भी मना, खिलाने की जरूरत ही नहीं है। लोग बोलते हैं अल्लाह हमें दिया है, इस वास्ते हम अपनी बेटी को दे रहे हैं, हम अपनी बेटी को खिला रहे हैं, अल्लाह दिया है तो आप गरीबों को खिलाओ ना, अल्लाह दिया है तो बेवाओं को खिलाओ, यतीमों को खिलाओ, अल्लाह दिया है इस वास्ते दे रहे हैं अपनी बेटी को जोड़ा जहेज, अपने दामाद को गाड़ी घोड़ा, तो फिर हम ये कहते हैं दामाद अभी नया है, 6-4 महीने चक्कर लीजिए, इंजिन कितने दिन चलेगी, रिश्ता कब तक निभेगा, अब उसके बाद जब सेट हो गया दामाद तो आप अपनी पूरी प्रॉपर्टी लिख के दे दीजिए। हम जो निकाह में खाने को भी मना करते हैं, हम बाद में कहेंगे कि पूरी प्रॉपर्टी दामाद को लिख के दे दीजिए, नहीं वो नहीं होगा, शादी के टाइम पे जो करेंगे वही दिख के आएगा, इस वास्ते तभी करना है, बाद में कुछ भी नहीं करना। बाद में चाहे दामाद मर जाए, कर्जों में डूब जाए, बेटी परेशान हो, हत्ता के प्रॉपर्टी में से हिस्सा नहीं देना है उसका,
शादी में जो करना है करके छोड़ देना। शादी के टाइम पे होने वाली दावतें, जोड़ा, जहेज, ये सब चीजें भी हराम है। शादी के बाद बेटी को उसकी प्रॉपर्टी में से जितना हिस्सा मिलता है उसमें से 100 रुपए भी मार खाना ये भी नाजायज हो रहा था। और ये दोनों चीजें हिंदुआना समाज से मुसलमानों के अंदर आई है। गैर मुस्लिमों का ये रिवाज है कि वो बेटियों को प्रॉपर्टी में से हिस्सा नहीं देते तो कटनम जहेज के नाम पर देके उन्हें अलग कर देते हैं। और मुसलमान भी उसी बदतरीन रस्म पे आ गया है कि जोड़ा जहेज के नाम पर जो देगा वो खर्च कर देगा और वरासत में से कोई हिस्सा देने तैयार नहीं होगा। ये भी हराम है, वो भी हराम। हम निकाह के दावत में 500, 1000, 2000 आदमियों को खाना खिलाते हैं। बताइए क्या हमारी बेटी ने कहा कि मेरी तरफ से 2000 आदमियों की दावत करो, 1.5 लाख रुपए का फंक्शन हॉल बुक करते हैं? क्या बेटी ने कहा कि 1.5 लाख रुपए का फंक्शन हॉल बुक करो? अगर बेटी को उसकी प्रॉपर्टी का हिस्सा दे दें फिर उसके बाद बोले तेरी शादी है, ये पैसे में से तू शादी कर ले, ऐसा समाज में होता है? बेटे को लंदन भेजने के लिए पैसा प्रॉपर्टी के हिसाब में नहीं आता। बेटे को एमबीबीएस और एमएस की सीट दिलाने के लिए लाखों रुपए प्रॉपर्टी में से उसमें शुमार में नहीं आता। बेटी को जो शादी करा दोगे वो शुमार में आ जाएगा और कहेंगे प्रॉपर्टी में कोई हिस्सा नहीं है, शादी में बहुत खर्च हो चुका है। नाजायज और हराम है जो इस तरह हो रहा है। और अफसोस तो ये है कि ये जो हो रहा है इन्हें कहा जाएगा घरेलू लुटेरे। घर के अफराद ही बेटियों को लूट रहे हैं, भाई खुद बहनों को लूट रहे हैं। इसी वास्ते आज के दौर में फुकहा ने कहा है कि बेहतर ये है निकाह और वलीमा दोनों एक ही दिन कर दो। निकाह एक दिन, वलीमा दूसरे दिन जो करते हैं, इसमें दो दो दावतें, दो दो मर्तबा रिश्तेदारों को आना, दो दो दिन फंक्शन हॉल बुक होना, दो दो दावतों पर लाखों रुपए खर्च होना, बजाय इसके के निकाह की दावत खत्म करो। निकाह होने के बाद उसी दिन दोपहर में या शाम में वलीमे की दावत रख दो, बस वलीमा भी अदा हो जाएगा। हनफी मसलक में और मालिकी मसलक में बेहतर यह है कि खलवत के बाद वलीमा हो, जायज यह है कि निकाह के फौरी बाद भी वलीमा हो सकता। और हम्बली मसलक में यह बात है, अफजल यह है कि निकाह के फौरी बाद वलीमा कर दिया जाए, लड़का लड़की की खलवत का इंतजार भी ना किया जाए। यह हम्बली मसलक का फतवा है। और शाफई मसलक में अल्लामा मर्दावी रहमतुल्लाह लिखते हैं वक्तुल इस्तेहबा वक्तु इस्तेहबा बिल वलीमति मिन अक्दिन निकाह इला इंतहाई इला इंतहाई अय्याम रसी। निकाह का वक्त, निकाह जैसे ही खत्म हो गया तब से वलीमे का मुस्ताबक शुरू हो जाता। तो इससे मालूम हुआ कि अगर हम समाज के रसूमात को रोकना चाहते हैं, एक ही दिन निकाह और उसी दिन वलीमा रख दो, सब खत्म हो जाएगा, किसी को शिकायत भी नहीं रहेगी कि निकाह का खाना भी नहीं खिलाया। दूसरी बात मुझे अर्ज करनी है वो ये है कि निकाह में दूसरी अहम चीज है मेहर देना। मेहर लड़के वालों पर वाजिब होता है। मेहर के बगैर निकाह हो जाता है लेकिन मेहर माफ कभी भी नहीं होता। मेहर का जिक्र करो ना करो बहर सूरत मेहर देना पड़ता है। मेहर किसी भी शक्ल में हो सकता है, पैसे दो, गोल्ड दो, फ्लैट दो, फ्लैट दो, कोई और मकान दो, मेहर में जो चीज इंसान देना चाहे दे सकता है। मेहर औरत की शान है, जिस औरत की समाज में जितनी इज्जत होती है उसे मेहर उतना ही दिया जाता है। हमारे समाज में मेहर में इफरात तफरीत है, कहीं मेहर बहुत कम रखा जाता है, कहीं मेहर बहुत ज्यादा रखा जाता है। शिमाली इलाकों में गालिबन हमने देखा 2 लाख रुपए मेहर, 3 लाख रुपए मेहर बांधा जाता है, देना ना उसको है ना उसके वालिद मोहतरम को है, देना ही नहीं है। निकाह में बस बोल दो 1.5 लाख रुपए मेहर, 4 लाख रुपए मेहर, देना किसको है? और 5 इलाकों में है 2500 रुपए मेहर, 2000 रुपए मेहर, 5000 रुपए मेहर, 1.25 से 1.5 हजार रुपए मेहर, ऐसा मेहर मांगते हैं। बहुत ही घटिया तरीका है मेहर कम करना। मेहर बढ़ाकर ना देना यह भी घटिया तरीका है। आप देखें मेहर के सिलसिले में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी का जो मेहर रखा वो 12 ओटियां चांदी, हमारे जमाने के हिसाब से 1550 ग्राम चांदी।
1550 ग्राम चांदी यानी डेढ़ किलो चांदी का रेट कितना है मार्केट में? 80-90 हजार रुपए तो होगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने 1400 साल पहले अपनी बेटी का मेहर रखा डेढ़ किलो चांदी। तमाम अज़वाजे मुतहरात का अल्लाह के नबी ने मेहर रखा डेढ़ किलो चांदी। सिर्फ उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला का मेहर था 4000 दिरहम। 4000 दिरहम यूं समझ लीजिए 10-12 किलो चांदी। सिर्फ उनका एक मेहर ज्यादा था, क्योंकि वो मेहर अल्लाह के नबी ने नहीं दिया था, वो मेहर नजाशी बादशाह ने अपनी तरफ से दिया था। तो वो एक मेहर ज्यादा था बस, बाकी तमाम बीवियों का और बेटियों का मेहर अल्लाह के नबी ने डेढ़ किलो चांदी रखा था। बाज इलाकों में मेहर के नाम पर बोलते हैं मेहर फातिमी दे दो। मेहर फातिमी कितना है साहब? डेढ़ किलो चांदी है। देते कितना है? 5000 रखे मेहर फातिमी, 11000 रुपए मेहर मांग के मेहर फातिमी। मेरे फाती भी डेढ़ किलो चांदी होता है। और ये भी समझ लो डेढ़ किलो चांदी ज्यादा नहीं है शरीयत की नजर में। अगर वो ज्यादा होता तो अल्लाह के नबी अलैहि सलाम उतना मेहर ना मांगते, जिससे उम्मत को मेहर अदा करना मुश्किल हो जाए, उतना मेहर अल्लाह के नबी अलैहि सलाम नहीं मांगते। और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने अपने जमाने में बयान फरमाया कि औरतें ज्यादा मेहर का मुतालबा ना करें, ज्यादा मेहर अगर मांगेगी तो फिर उनका एक्स्ट्रा जो भी मेहर का पैसा मांग रही है वो लेकर मैं बैतुल माल में दाखिल करा दूंगा। तो एक लंबी चपटी नाक वाली औरत खड़े होकर कहने लगी, उमर अमीरुल मोमिनीन, आपको इसमें मेहर की ज्यादती में रोकने का हक आपको हासिल नहीं है। क्यों नहीं है? कुरान मजीद में अल्लाह तआला फरमाते हैं अगर तुम अपनी बीवियों को ढेर भर कर भी सोना चांदी दिए हो फिर भी वापस मत लो। तो इसमें अल्लाह बोल रहे हैं कि ढेर भर कर हम मेहर दे सकते हैं, तो आप मेहर ज्यादा मत मांगो। क्यों बोल रहे हो? हजरत उमर रजी अल्लाह ने फरमाया औरत ने सही कहा, मुझसे गलती हुई। इससे क्या मालूम हुआ? जो मेहर अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने अपनी बीवियों और बेटियों को दिया है वो ज्यादा मेहर नहीं है। तो मतलब क्या हुआ? 70-80 हजार रुपए मेहर बांधना भारी मेहर नहीं है, मुनासिब मेहर। हम चूंकि जिस हुकूमत के तहत में जीते हैं वो हुकूमत ये बोलती है कि अगर सालाना 1,00,000 रुपए से कम की इनकम आपकी है तो आप गरीब हैं। तो हम गरीब हुकूमत के तहत में जी रहे हैं, इस वास्ते हमको 80,000 रुपए मेहर भारी लगेंगे। लेकिन अगर हम मालदार हुकूमत के नीचे जीते तो फिर 80,000 रुपए मेहर भारी नहीं लगते। हाँ, 80,000 रुपए अगर हमको भारी नहीं लगना है तो जोड़ा जहेज जो लाखों में लिया है उससे कंपेयर कर ले। 10 लाख रुपए जोड़ा जहेज में लिया है ना, उसके मुकाबले में 80,000 रुपए कोई बड़ी हैसियत नहीं होती है। जोड़ा मेहर बांधते वक्त खाजी साहब की किताब में देखें मेहर कितना है बताएंगे, माइक में बोलेंगे, लेकिन जोड़ा जहेज कितना लिया है वो नहीं बोलेंगे। मेहर बोलेंगे लेकिन जोड़ा जहेज नहीं बोलेंगे। मेहर ज्यादा बुनियाद होता है शादी में, इस वास्ते अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मेहर का बहुत एहतमाम फरमाया। हत्ता के हजरत अली रजी अल्लाह तआला से फरमाया मेहर बीवी के पास जाने से पहले अदा कर दो। और एक बार तो आप ताज्जुब करेंगे, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला से हो गया, 2 साल हो गई रुखसती होकर मदीना हिजरत करके आ गई, फिर भी सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला के पास ही बेटी है, बेटी अभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर नहीं आई। एक बार अल्लाह के नबी अलैहि सलाम से सिद्दीक अकबर ने आके पूछा, या रसूल अल्लाह, आपकी शादी हो गई मेरी बेटी से, फिर रुखसती क्यों नहीं करा ले रहे आप? ससुरे साहब आके पूछ रहे दामाद से रुखसती क्यों नहीं करा ले रहे? तो अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, अबू बकर, मेहर देने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है, इस वास्ते इंतजार में हूँ कि मेहर के पैसे जमा हो जाए तो मैं अपनी बीवी की रुखसती करा लूं। हजरत अबू बकर ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, मुझसे कर्ज ले लीजिए। कर्जा दिया हजरत अबू बकर ने, तो फिर अल्लाह के नबी ने वो लेकर हजरत आयशा का मेहर अदा करके फिर रुखसती करवाई। तो क्या मालूम हुआ? शादी के बाद फौरन मेहर अदा कर दो, बीवी के पास जाने से पहले। लोग बड़ी बेशर्मी के साथ लिखते हैं उधार मेहर, उधार मेहर, उधार मेहर। कब देंगे? जनाजे पर बीवी को माफ करना पड़ेगा, तब तक नहीं देंगे। जनाजा उठते वक्त बोलेंगे शोहर का मेहर माफ कर दो। और सुनिए अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, जो आदमी अपनी बीवी का मेहर देता नहीं है और जिंदगी गुजर जाती है, कल कयामत के दिन अल्लाह ऐसे शोहरों को जानियों की सफ में खड़ा करेगा।
भाई हदीस पाक अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की है, कितने लोग हैं 40 साल के बाद आके पूछ रहे हैं हमारा मेहर हम अब तक नहीं दिए, क्यों नहीं दिए? अल्लाह के बंदों मेहर उधार हो सकता, निकाह की दावत उधार नहीं हो सकती, वो नकद होना, वो टाइम पे खा लेना। मेहर उधार हो सकता, जोड़ा जहेज के पैसे उधार नहीं हो सकते, वो पूरे अभी दे देना। मेहर उधार हो सकता, दूल्हे को दी जाने वाली बैग अभी होना, उसकी चाबी, वो उधार नहीं हो सकती। मेहर उधार हो सकता है, लेकिन जहेज के सामान में से एक पतेली भी कम नहीं होना, वो सब नकद होना, लेकिन मेहर उधार हो सकता है। हम जो लूटना है वो सारा नकद लूट लेंगे, जो देना है वो सब उधार पे डाल देंगे। और याद रखें, मेहर औरत को देकर लेके आना, ये औरत की शान है, मर्द की भी शान है। अगर मेहर मर्द दिए बगैर औरत से पैसे लेके आ रहा है तो इसमें मर्द की इज्जत है। आप समझें, जोड़ा जहेज लड़की वाले लड़के वालों को देते, उधर से पैसे इधर आए। मेहर लड़के वाले लड़की वालों को देते, पैसा अगर मर्द खर्च करके लड़की को लेके आता है तो इस बात की अलामत है कि लड़कियां मार्केट में फुकट में नहीं मिलती हैं। जो मरहूब है, जो महबूब है, उसे पैसा खर्च करके लाना पड़ता है। फ्री में मिलने वाली चीज नहीं है औरत, पैसा खर्च करो इस पर। और कितना खर्च करो? जितना अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी और बीवियों पे खर्च किया। और अगर बीवी शोहर को पैसे देकर घर आ रही है तो आप बताइए, पैसा देने वाला इज्जतदार होता है या पैसा लेने वाला इज्जतदार होता है? आप दुकान पर जाकर कोई चीज खरीदेंगे तो आप दुकानदार पर एहसान कर रहे हैं या दुकानदार आप पर एहसान कर रहा है कि आपको जरूरत की चीज दे रहा है? दुकानदार एहसान कर रहा है कि आपको जरूरत की चीज दे रहा है। तो पैसा जो खर्च करेगा वो इज्जत में रहेगा। अगर लड़की वाले जोड़ा जहेज के नाम पे लड़के पे करते हैं तो फिर लड़की वाले इज्जतदार है, लड़के वाले नहीं है। और जब बगैर जोड़ा जहेज के शादी होकर आती है, लड़की और उसके माँ बाप समझते हैं एक पैसे के मुतालबे के बगैर हमारी बच्ची का निकाह हुआ है, बच्ची को भी ताकीद रहती है कि अपने शोहर की माँ बाप की इज्जत करो, उनकी कदर करो, हमारा बोझ हल्का हुआ, उन्होंने तुम्हें सहारा दिया, उनकी खिदमत करो। लड़की की भी फीलिंग ये होती है कि मैं एक माँ के पास से दूसरी माँ के पास आई हूँ, एक बाप के पास से दूसरे बाप के पास आई हूँ, और दिल लगाकर खिदमत करेगी। और जब लड़की देखती है कि मेरे बाप का पसीना खून चूस कर घर का जहेज जमा किया है और मेरा घर बेच कर, मेरे बाप का घर बेच कर यहाँ घर में जहेज का सामान आया है, तो फिर वो घर के सामान को हाथ भी लगाने नहीं देगी। तुम्हारे बाप का है, मेरे बाप का, इस वास्ते घर का कोई आदमी इस्तेमाल नहीं कर सकता। लड़की पर खर्च करना। और मेहर में याद रखें, मेहर ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बीवियों को जो दिया गया है उसमें बड़ी हिम्मत क्या है, अल्लाह ना करे, 100 बार अल्लाह ना करे, शादी होने के बाद मियां बीवी बेडरूम में अलग हो गए, खलवत हो गई, खुदा ना करे 100 बार किसी वजह से शोहर का इंतकाल हो गया, खलवते सहीहा होने के बाद शोहर का इंतकाल हो गया, बीवी 4 महीने 10 दिन तक इद्दत गुजारना, 4 महीने 10 दिन का खर्चा कौन देगा? मरा हुआ मई थोड़ी देगा। वो मेहर जो उसे मिल रहा है उस मेहर में 4 महीने 10 दिन गुजारना, 4 महीने 10 दिन 10,000 में गुजारेगी औरत? तुम्हारे गम में 4 महीने 10 दिन जो बैठेगी वो 10,000 में बैठेगी? हिकमतें हमने शरीयत की समझी नहीं है। बिलफर्ज अगर खलवते सहिया होने के बाद या एक रात मियां बीवी गुजारने के बाद दूसरे दिन लड़के का खुदा ना करे एक्सीडेंट हो गया या खुला तलाक हो गया, खुला तलाक हो गया तो 3 महीने लड़की को इद्दत गुजारना है, 3 महीने का खर्च कौन देगा? उसके मेहर से वो खर्च करेगी। और अगर इद्दत के खर्चे को शोहर अदा भी करेगा, इद्दत के बाद लड़की दूसरा रिश्ता देखने तक का जो खर्चा है ये तुम्हारे मेहर के पैसे से खर्च करेगा। इसी वास्ते हमारे बुजुर्गों में ये बात थी, पड़ोस मुल्क के बुजुर्ग हजरत मौलाना पीर ज़ुल्फ़िकार साहब रहमत बरकातहू, उनके निकाह के मुताल्लिक हमने हजरत के खास शेख से खलीफा से सुना, जब 1980 में हजरत का निकाह हो रहा था, लड़की वालों से पूछा गया कि आपके यहाँ लड़की वालों को मेहर कितना मिलता है, तो हजरत की घरवाली की खानदान वालों ने कहा कि 10,000 रुपए हमारी
बच्चियों का आमतौर से मेहर होता है 1980 में, और आज 45 साल के बाद भी 10-12 हजार रुपए मेहर चल रहा है। तो हजरत ने कहा वो 10 हजार रुपए जो लिखकर भिजा गया था सामने एक जीरो बढ़ा दिया, 1 लाख रुपए मेहर। तो लड़की ने यानी लड़की की वालिदा हजरत पीर ज़ुल्फ़िकार साहब दामाद बरकातुहुम की सासू मां ने कहा बेटा शायद तुमने ज्यादा मेहर लगा दिया। तो हजरत पीर साहब ने फरमाया मैंने जो मेहर मुतय्यन किया है लड़की की शान के हिसाब से दिया है, और मुझे लग रहा है कि मैंने कम मेहर दिया है, अल्लाह जिंदगी देगा मेहर के नाम पर और देते ही रहूंगा, मेहर के नाम पर और देते ही रहूंगा। लड़की को मेहर का पैसा मिलना ये उसके लिए शान और इज्जत की बात होती है, पर हमारे समाज में बाज लोग वो हैं लड़की का मेहर निकाह में लड़की के बाप को चाचा को देते, कभी कभार तो लड़की का मेहर दावत में खर्च हो जाता, कभी कभार वो लड़की का मेहर ऐसे हदीया तोहफों में चले जाता, वो लड़की का मेहर उसी को अदा होना चाहिए। तो मेरे बुजुर्गों अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया निकाह को मस्जिदों में करो, मस्जिद में निकाह होना, जुमा के दिन होना, असर का वक्त होना, ये हम सब लोगों के लिए भी बहुत अच्छी बात है। और खुशी की बात यह है कि जिनका निकाह हो रहा है इल्मी घराने से ताल्लुक रखते हैं, आलिम हाफिज घराने से ताल्लुक रखते हैं, दीनदार घराना वाह हजरात ने भी सुना कि इस निकाह में कोई दावत का रस्म नहीं रखा गया है। इस जमाने में सादगी से निकाह करना बहुत बड़ा मुजाहदा है और होना भी चाहिए। कौम के अंदर तब्दीली लाने के लिए आखिरी बात के सुन लें, दो लोगों की बुनियादी जिम्मेदारी होती है, एक है मालदार लोग, मालदार लोगों की जिम्मेदारी है कि वो निकाह को सादे करें। गरीब आदमी निकाह को सादा करेगा तो भी लोग कहेंगे है तो उसके पास, तो सादा नहीं करेगा तो क्या करेगा फिर। तो गरीब आदमी के सादे निकाह का कोई लोग वैल्यू नहीं रखते हैं, मालदारों की जिम्मेदारी होती है कि वो निकाह को सादा सीधा करके दिखाएं। और दूसरी जिम्मेदारी होती है दीनदारों की और उलमा की कि वो मालदारों के निकाह में हरगिज ना जाए, फैशन हालों में होने वाले निकाहों में हरगिज ना जाए। जाने से लोग ये समझते हैं कि भाई मालदार घराने वाले जैसे निकाह कर रहे हैं सब दुरुस्त है, तभी उलमा भी जा रहे हैं वहां पर, तभी उलमा भी खा रहे जाके वहां पर, तो उलमा के शिरकत को लोग दलील बना लेंगे। इस वास्ते इन दो तबकों की बुनियादी जिम्मेदारी होती है कि वो निकाह की रसूमात को समाज से खत्म करने के लिए सादे निकाह को रिवाज दे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।